पास आ गया एक नया प्रोडक्ट। ये है हमारा 1.5 टन वोल्टास का इन्वर्टर एसी, जो कि एक टाटा प्रोडक्ट भी है और इंडिया का नंबर 1 एसी ब्रांड भी है, जो कि 5 स्टार एनर्जी एफिशिएंट रेटिंग के साथ भी है और ये इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पे वर्क करता है। इसमें R32 रेफ्रिजरेंट यूज किया गया है। ये हमारा स्प्लिट एसी, ये हमारा इंडोर यूनिट, ये हमारा आउटडोर। मैंने मंगाया था 1.5 टन LG का विंडो एसी, जो कि हमारे रूम में फिट नहीं हुआ, उसमें काफी कुछ कमियां थी, इसलिए मैंने मंगाया है ये वोल्टास का इन्वर्टर एसी। इसको हम अपने रूम में फिट करेंगे और ठंडक का एहसास लेंगे, ठंडा ठंडा कूल कूल। चलिए वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उसको जाइए और अनबॉक्सिंग का वीडियो देखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।